मैं मोहम्मद सफदर, मेरा नाम सरगोदा से आए हैं और स्पेशल सियाटिका की दर्द की वजह से मैंने तकरीबन 3-4 माह से प्रॉब्लम था। काफ़ी जगह से इलाज करवाया, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। माशाल्लाह सीटीबी का इलाज का पता चला, जिसकी वजह से हम तकरीबन इधर आए कल से। और तकरीबन मेरे ख्याल में 6 सेशन होते हैं, आज 6 सेशन हुए। उसके बाद मेरे काफ़ी फ़र्क महसूस हो रहा है, तकरीबन 80% बेहतर महसूस हो रहा है। इंशाल्लाह जो बाकी वो भी एक्सरसाइज में बेस्ट हो जाएगा।